बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स। मैं हूं आपके दोस्त सैयद और दुआ करता हूं कि आप लोग सब खैरियत से रहें। ये कई पूरा एरिया है तकरीबन, यहाँ पे हर जगह जो है आपको यही रॉक्स मिलेंगे गोबस्तान से रिलेटेड। हम कहते हैं कि जी ये जो रशियन आर्कोलॉजिस्ट आए थे उन्होंने जब इसको फाइंड आउट किया था तो उन्होंने बोला था कि 25,000 ईयर्स ओल्ड हैं ये जो स्क्रिप्चर्स या जो भी चीज़ बनी हुई है इनके ऊपर वो अराउंड 25,000 ईयर्स ओल्ड है। लेकिन जो यूनेस्को ने आके इसको फाइंड आउट किया उसके हिसाब से ये जी 40,000 ईयर्स ओल्ड सब जो यहाँ पे बना हुआ है स्क्रिप्चर्स और जो यहाँ पे बने हुए पुतले वगैरह वो सब जो है कुछ अराउंड 40,000 ईयर्स ओल्ड है। ये बर्ड वेलकम है पूरे यहाँ पे, जैसे कि हमें पाकिस्तान में भी देखने को मिलते हैं। काफ़ी ज़्यादा बड़े हैं, देखिए काफ़ी ज़्यादा बर्ड वेलकनोस यहाँ पे हैं। ये मिनरल्स और पानी को बाहर निकाल देते हैं बर्ड वेलकनोस। यहाँ पे देखें वो बोल रहे हैं always even in summer it's cold. It's just the groundwater. Yeah, and you can see the crude oil from here. See the white groundwater. But this one is not the one that you used to use. So it's just plastic. So this one is not white. This one is 500,000 years. It's the one they used to produce plastic.
तो ये यहाँ पर आग चल रही है, लोग आग ऐसा क्या। ले ये जो आग जो जल रही है नीचे, इसमें गैस का प्रेशर है। ये गैस के प्रेशर की वजह से आग ज़्यादा जल रही है, जिस वजह से ये बाहर आ रही है। और इसमें कोई मतलब यानी वो नहीं है कि बस ये कोई कुदरती है, बस एक कुदरती अमल है, उसके हिसाब से जा रही है। और इसमें लोग कहते हैं मेरा जी आग लगी हुई, आग लगी हुई। एक्चुअली नीचे गैस है, गैस का प्रेशर क्योंकि ज़्यादा प्रेशर है तो इस वजह से उसको बाहरी तरफ से खेलता है तो वो आग लग जाती है। तो वो आग इतनी भी हवा चल रही है, वो आग बुझती नहीं है, वो कंटिन्यू जो है चलती रहती है। तो देख रहे हैं कि यहाँ पे इतनी तेज़ हवा चल रही है, लेकिन मजा है कि आग बुझ रही है, आग चल रही है जी जब से ही। पीछे देखें तो यहाँ पे पीछे म्यूज़ियम है, आप वहाँ जा सकते हैं। वैसे इतना अच्छा वाला प्रेशर है कि बंदा वहाँ पे हाथ भी सेक सकता है, इतना प्रेशर भी है और इसकी सेक भी बहुत ज़्यादा है। यानी यहाँ तक इसकी जो है ना हम फील कर सकते हैं इसकी, यानी कि इतनी तेज़ हवा चल रही है, लेकिन बता रहा है कि बुझ रही है और लग रही है वहाँ से बार बार। और इसके अलावा जो है इसमें यानी सेक बहुत है, एकदम इतना यानी गर्म सेक लगता है कि बंदा पीछे हट जाता है। नीचे भी देखें, यहाँ पे देखें पहाड़ के ऊपर कैसे वो फ्लेम निकल के जा रहा है, यानी सेक जो बना हुआ है, सेक यानी इसकी छाँव मिल रही तो निकल के जा रहा है। ये अभी 1 मिनट नज़र आ रही है सामने, ये है बर्निंग माउंटेन। आग जल रही है नीचे ना प्रेशर से, यानी उसका इतना प्रेशर है, क्या नाम है ये कुछ पूरा ऊपर से मंदिर है और वो है सामने सी, यहाँ से ये कुछ नज़ारा है अपना। हवा इतनी तेज़ चल रही है, मेरा तो वही बंद हो गया। ये हवा अच्छी वाली तेज़ चल रही है, नज़ारे हैं जी उधर से ऊपर के। तेज़ हवा चल रही है, मेरे तो नहीं अभी बर्फ भी बंद हो गया। मैं ज़रा इसको ज़रा चार्ज करने में लगा। ये यनारदाग यानी कि वो जो बर्निंग माउंटेन है, ये उसी का पार्ट है। जैसे नजर आते हैं और सामने घर भी बने हुए हैं यहाँ पे। ये है म्यूजियम, ये है जी यहाँ पे सीढ़ियाँ चल के जाना पड़ेगा, हम यहीं से चढ़ के ऊपर आए थे। और यहाँ है जी ये है जी यनारदाग, ये जी सामने यहाँ नीचे आग लगी हुई है। ये है जी यनारदाग का पूरा मंजर, और सामने लिखा हुआ है यनारदाग और यहाँ लगी हुई आग। ये है यनारदाग।
इतनी ज़्यादा गैस है, इतनी ज़्यादा गैस है, इस प्रेशर से जो है वहाँ पे आग लगी हुई है। और वो प्रेशर गैस का अच्छा खासा ज़्यादा है, जिसकी वजह से जो है वो आग बुझती नहीं है। बजाय कितनी तेज़ हवा चल रही है, तो अभी अब देख रहे हैं कि अच्छी भली हवा चल रही है, लेकिन हवा का प्रेशर इतना है कि वो हवा के प्रेशर से बुझ नहीं रही, कंटिन्यूस चलती जा रही है। जब से हम आए जब से जल ही रही है। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो मेरी वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर में शेयर करें, और अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। आज की वीडियो यहीं पे मुकम्मल करते हैं, और जाने से पहले आज की अच्छी बात, अल्लाह ताला से दुआ है कि आपकी ज़िंदगी का हर लम्हा आपके लिए खैर आफियत और खुशी लेकर आए, और रिस्क में बरकत, जान और माल में बरकत अता करे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको दायमी खुशियाँ अता करे, हमेशा आपका मददगार हो। आमीन या अल्लाह या रहमान या रहीम। अपना अपने इर्द गिर्द के लोगों का और हम सबका ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अगली वीडियो आने तक अल्लाह हाफिज़।